आपके लिए लेकर आए हैं ये मोटल कंपनी का ब्रांडेड एक नया मोटल कंपनी निकाला है। एक चैन ल्यूब है इसके साथ और एक क्लीनर है। आपको सही रेट में मिल जाएगा। जैसे MRP तो है 480 रुपये और ये 450 रुपये का पड़ जाएगा आप लोगों को। इससे जो है चैन की लाइफ बढ़ जाती है। इससे क्लीन करने से स्प्रे होता है ना क्लीनर, बहुत ही अच्छी कंपनी का होता है जिससे चैन पे जल्दी फ़र्क नहीं आता है। और ल्यूब जो इसके साथ में ल्यूब भी आता है ना, ल्यूब भी बेस्ट कंपनी का मोटल कंपनी ने बहुत ही अच्छा बनाया है। अगर परचेज करना चाहते हैं तो आ सकते हैं हमारी दुकान पे, ऊंचा पुल, लोकेशन करक और थापा ऑटोमोबाइल।